ये देखिए दोस्तों, एक डेगर नाइफ बनाया है और देख सकते हैं ये काफ़ी खूबसूरत डेगर नाइफ है, जिसमें एक तरफ बाघ नख भी लगा हुआ है और इसे निंजा नाइफ के डिज़ाइन पे बनाया गया है। अब देख सकते हैं बहुत ही खूबसूरत है। इसके पीछे में एक बोतल ओपनिंग के लिए भी जगह छोड़ा गया है। यहाँ से आप कोई भी बोतल को ओपन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।